Hi everyone, welcome to Arpita Sharma classes. I am Arpita Sharma, your educator, and today we are going to conduct the part 2 of the class 3 of the important judgments of independent India. Class 1 and 2 were clubbed together. Class 1 और 2 मैंने एक ही वीडियो में क्लब कर दिया था, या आपकी क्लास 3 एंड क्लास 4 हम दूसरी वीडियो में क्लब करेंगे, ठीक है? So let's start with the class. We have so far studied the basic structure doctrine. अभी तक हमने basic structure doctrine बहुत अच्छे से पढ़ा है. How did it evolve? Now we are going to start with the next case, that is the Minerva Mills versus Union of India. Next case जो हमारा शुरू होने वाला है वो है आपका Minerva Mills versus Union of India का case. We will study Menaka Gandhi versus Union of India case, Muhammad Ahmad Khan versus Shah Banu Begum case. So these cases are going to be very important for all of you. ठीक है? Before we start the session, here's a small announcement for all of you. आप सभी के लिए एक छोटी सी announcement है, and that is regarding the Unacademy CSE Mentors Workshop launched by Unacademy Plus. The topic that will be in discussion will be collaborative governance. It will be a free session which is going to be conducted on December 9th, 5:30 p.m. The link is given below in the description box. You can enroll in this free session wherein Dr. Kiran Bedi and Unacademy's top educator Mrinal Patel sir will be discussing about collaborative governance. Collaborative governance is a part of your essay syllabus. It is a part of your GS paper 4 as well as GS paper 2. ये सिलेबस है आपका जिसमें ये टॉपिक आपका इम्पॉर्टेंट है, पार्ट है इन सिलेबस का इस टॉपिक, ये टॉपिक. तो मेक श्योर दैट यू इनरोल इन दिस कोर्स एंड मेक श्योर दैट यू स्टडी दिस कोर्स एंड मेक रनिंग नोट्स अलोंग विद द डिस्कशन ऑफ डन बाय मृणाल पटेल सर एंड किरण बेदी मैम. ऑल्सो यू कैन यूज द कोड Arpita10 टू अनलॉक द फ्री अनअकैडमी प्लस एक्सपीरियंस. ओके, सो लेट्स स्टार्ट द सेशन. सेशन शुरू करते हैं अपना. So we are going to start with the Minerva Mills versus Union of India. I expect all of you to make running notes in the class itself. मैं expect कर रही हूँ कि आप लोग class में ही side by side notes बना रहे हो. In this case, validity of 42nd Constitutional Amendment Act as well as the two clauses, Clause 4 and Clause 4 of Article 368, which were added by 42nd Amendment Act, were challenged. इस केस में 42nd अमेंडमेंट एक्ट को चैलेंज किया गया, उसकी वैलिडिटी को, और इस एक्ट ने जो आर्टिकल 368 में दो क्लॉजेस ऐड किए थे उनको चैलेंज किया गया. दीज वर चैलेंज्ड इन दिस केस. सो व्हाट वाज द वर्डिक्ट ऑफ सुप्रीम कोर्ट? तो इस केस में सुप्रीम कोर्ट का क्या वर्डिक्ट था? सुप्रीम कोर्ट वेरी क्लियरली सेड दैट द अबव टू क्लॉजेस, ये जो दो क्लॉजेस है ना, 4 एंड क्लॉज 5, विच वर एडेड इन आर्टिकल 368 बाय 42nd अमेंडमेंट एक्ट. So above two clauses, they were attacking the basic features of the constitution. ये दो clauses जो थे article 368 जो कि amendment की power देता है उसमें add किए गए थे, और as supreme court ने कहा कि ये दो clauses जो है basic feature को attack कर रहे हैं. They are trying to dilute the basic feature of the constitution which will not be allowed. Because in the Keshavananda Bharti case, in the Indira Gandhi versus Raj Narain case, it has already been established that constitution is supreme. हमने last दो cases जो पढ़े थे उसमें already establish हो गया था कि constitution supreme है, ठीक है? अगर आप if you want to dilute the constitution, you can do that also. You can form a new constitution also, but without touching the basic features of the constitution. And in the last class we discussed the basic features also. What are the different features and elements of the constitution, that also we discussed, right? So therefore you can say that Supreme Court, it held this amendment, this 42nd amendment and these two clauses as unconstitutional. Supreme Court ne kaha ki bhai ye to unconstitutional hai, we are not going to accept these amendments that you have done because it is disturbing the basic feature. ठीक है? So after this case, finally Minerva Mills versus Union of India के केस के बाद, finally you can write it down that after this case, it was finally settled that finally अब सारे जो parliamentarians की कोशिशें चल रही थी ना, उन सबको खत्म कर दिया गया, रोक दिया गया. It was finally settled that the constitution इज सुप्रीम. आपका कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो सुप्रीम है, उसके ऊपर कुछ नहीं है, नथिंग इज अबव दैट. एंड द पार्लियामेंट कैन नॉट एक्सरसाइज
कैन नॉट एक्सरसाइज अनलिमिटेड अमेंडिंग पावर्स, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम है, पार्लियामेंट किसी भी तरीके की अनलिमिटेड अनरिस्ट्रिक्टेड अमेंडिंग पावर्स को यूज नहीं कर सकता. इट वॉज ऑल्सो सेड इन दिस पर्टिकुलर केस दैट कॉन्स्टिट्यूशन इज अ प्रेशियस हेरिटेज. यू कैन राइट इट डाउन बिकॉज इट इज गोइंग टू बी वेरी यूजफुल इन योर आंसर राइटिंग. जीएस पेपर 2 में बहुत यूजफुल होगा ये. कॉन्स्टिट्यूशन इज अ प्रेस्टिजियस और वेरी प्रेशियस हेरिटेज एंड देयरफॉर यू कैन नॉट डिस्ट्रॉय इट्स आइडेंटिटी. इसीलिए आप इसकी आइडेंटिटी को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते, ठीक है, इसके साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते. दिस वॉज फाइनली सेटल्ड इन दी मिनरा मिल्स वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया केस. मिनरा मिल्स वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया केस में फाइनली ये चीज यू नो एक्सेप्ट कर ली गई दैट कॉन्स्टिट्यूशन इज अबव ऑल, यू कैन नॉट डिस्टर्ब द आइडेंटिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. सो नाउ वी ऑल नो, हम सभी को पता है दैट व्हेन इट कम्स टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, जब हम कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, इट वॉज इनैक्टेड इन विच ईयर, कौन से ईयर में इसको इनैक्ट किया गया था. इट वॉज इनैक्टेड इन द ईयर 1950 में इसको इनैक्ट किया गया था. एंड इट इज ऑल्सो सेड दैट दिस कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया इट इज द कॉर्नर स्टोन, राइट इट डाउन, इट इज द कॉर्नर स्टोन ऑफ इंडियाज डेमोक्रेसी. भारत के डेमोक्रेसी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट पिलर है कॉन्स्टिट्यूशन. But after the enactment of the constitution in 1950, it has undergone many amendments. ऐसा नहीं है कि amendments नहीं हुए हैं. There have been amendments in the constitution of India. In fact, many amendments have been there, ठीक है, in the constitution of India. But when it comes to the authority of interpretation of the constitution, so who is the ultimate interpreter? कौन है इस constitution का ultimate interpreter? जल्दी से बताओ. Who is the ultimate interpreter of the constitution? It is Supreme Court. ठीक है, Supreme Court जो है वो final interpreter है constitution का. वो finally interpret करता है constitution को, उसका मतलब समझाता है analyze करने के बाद. In India, the ultimate interpreter of the constitution is Supreme Court. So Supreme Court it uses its creative and इनोवेटिव इंटरप्रिटेशन. ऐसा नहीं है कि जो लिखा है वही पढ़ दिया, नहीं. इट इज नॉट दैट वॉट इज रिटन इन द कॉन्स्टिट्यूशन, राइट, यू आर रीडिंग इट एंड यू आर यू नो जस्ट रिपीटिंग इट. नो, दे इंटरप्रेटेड बाय देयर ओन परसेप्शन, बाय देयर ओन माइंड सेट, बाय देयर ओन थिंकिंग, अलॉन्ग विद द प्रीएम्बल, डीपीएसपी, फंडामेंटल ड्यूटीज. दे टेक द हेल्प ऑफ प्रीएम्बल ऑल्सो टू अंडरस्टैंड द लाइन्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन, टू अंडरस्टैंड द माइंड सेट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स. So Supreme Court uses its creative and innovative interpretation, and Supreme Court also, write it down, it also has been a protector of our constitutional rights. जब भी हमारे constitutional rights violate हुए हैं, हम किसके पास गए हैं? Supreme Court के पास. Whenever our constitutional rights were in danger, we have always knocked at the door of Supreme Court. So Supreme Court has also been the protector of our constitutional rights and fundamental freedom. ठीक है, हमारे fundamental freedom को भी इन्होंने ही protect किया है. Constitution को interpret भी यही करते हैं, और हमारे constitutional rights को protect भी Supreme Court ही करता है. So these points are important for prelims. I hope you are noting them down. मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग note down कर रहे हो. Let's move forward. Okay? Now the next topic, the next case that we are going to study is the Menaka Gandhi versus Union of India. Versus Union of India. Year of this case is 1973 is the year of Keshavananda Bharti case. Then after 5 years came the Menaka Gandhi versus Union of India case. ये आता है आपका 5 साल के बाद, ठीक है? Now first of all, when you study any case, any Supreme Court verdict or any particular you know fight or clash going on in Supreme Court, you need to know the theme of that case. Why that case is important in our polity? Indian polity में वो case important क्यों है? तो हमें theme पढ़नी पड़ती है. So what was the theme of this case? Now what was the theme of Keshavananda Bharti case? Tell me in the comment section. केशवानंदा भारती केस की थीम क्या थी, जल्दी से बताएं. व्हाट वाज द थीम? वी डिस्कस्ड दैट इन द अर्लीस्ट क्लास आल्सो. द थीम वाज बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन. ठीक है,
ये थी आपकी थीम केशवानंदा भारती केस की, द बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, दिस वॉज द थीम, ठीक है, ऑफ दैट केस, बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन. नाउ अब इस केस की थीम क्या है, वॉट इज द थीम ऑफ दिस पर्टिकुलर केस, लेट अस अंडरस्टैंड. मेनका गांधी की जो थीम है वो पढ़ लेते हैं. सो द थीम ऑफ दिस पर्टिकुलर केस वॉज, इस केस की थीम थी, राइट इट डाउन, इट वॉज एक्सपैंडिंग द मीनिंग, एक्सपैंडिंग द मीनिंग ऑफ द राइट टू लाइफ अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, हमारे भारतीय संविधान में राइट टू लाइफ का जो मीनिंग है उसको इंटरप्रेट करने के लिए, एक्सपैंड करने के लिए ये केस दर्ज किया गया था, ये केस जाना जाता है, ठीक है. दिस इज द मेन थीम ऑफ दिस केस एंड यू हैव टू अंडरलाइन इट एंड इसको याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर. सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. थीम इज एक्सपैंडिंग द मीनिंग ऑफ द राइट टू लाइफ अंडर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. ओके, नाउ व्हेन वी टॉक अबाउट राइट टू लाइफ ऑल्सो इंक्लूड्स राइट टू हेल्थ, राइट टू मैरी द पार्टनर ऑफ योर ओन चॉइस, येस और नो, जल्दी से बताओ. राइट टू लाइफ में राइट टू हेल्थ भी आता है, ऑल इंक्लूसिव है. राइट टू मैरी द पार्टनर ऑफ योर चॉइस वो भी आता है, येस और नो. येस, वाई इट इज सो, बिकॉज इट हैज बीन एक्सपैंडेड बाय सुप्रीम कोर्ट ओनली. इसका मीनिंग जो है ना, इतने सालों से सुप्रीम कोर्ट ने एक्सपैंड किया है, इसलिए इसके अंदर काफी सारी राइट्स आ गई हैं. दैट इज वाई देर आर सो मेनी अदर राइट्स विच आर पार्ट ऑफ राइट टू लाइफ, ठीक है. सो व्हेन वी टॉक अबाउट राइट टू लाइफ, जब हम राइट टू लाइफ की बात करते हैं, दिस अलोंग विथ पर्सनल लिबर्टी, पर्सनल मीन्स इंडिविजुअल लिबर्टी और फ्रीडम, दे आर अंडर विच आर्टिकल, अंडर आर्टिकल 21, ठीक है, अंडर आर्टिकल 21 में आते हैं. एंड अंडर आर्टिकल 21 व्हाट इज रिटन, ये आपको पता होना चाहिए, बिकॉज एनीबडी, इफ यू आर अनअवेयर ऑफ योर राइट्स, एनीबडी कैन टेक एडवांटेज ऑफ दैट सिचुएशन. अगर आपको आपके राइट्स ही नहीं पता, कोई भी एडवांटेज ले सकता है. सो द राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी अंडर आर्टिकल 21, इट रीड्स दैट नो पर्सन शैल बी डिप्राइव्ड ऑफ हिज और हर लाइफ और पर्सनल लिबर्टी. सो वेरी यू नो केयरफुली लुक एट दिस स्टेटमेंट, पर्सनल लिबर्टी इज ऑल्सो इंक्लूडेड, मतलब आपकी खुद की इंडिविजुअल फ्रीडम, ठीक है. अकॉर्डिंग टू प्रोसीजर established by law, ठीक है. तो इस आर्टिकल 21 में यह लिखा है कि कोई भी पर्सन, उससे आप उसके राइट टू लाइफ या पर्सनल लिबर्टी नहीं छीन सकते, एक्सेप्ट अकॉर्डिंग टू द प्रोसीजर लेड बाय द लॉ, एस्टैब्लिश्ड बाय द लॉ, एक्सेप्ट ऑफ सम सर्कमस्टेंसेस वेयर इन इट इज रिक्वायर्ड टू रिस्ट्रिक्ट योर पर्सनल लिबर्टी और इट इज रिक्वायर्ड टू रिस्ट्रिक्ट योर पर्सनल फ्रीडम, ठीक है. अब ऐसा तो नहीं है ना कि कोई इंसान टेररिस्ट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है, अब वो बोले ही मेरी राइट टू लाइफ है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, राइट, मेरी पर्सनल लिबर्टी है, ऐसा तो नहीं होगा. सो देर आर एक्सेप्शंस ऑल्सो, एक्सेप्शनल कंडीशंस ऑल्सो, ठीक है, वेर इन योर राइट टू पर्सनल लिबर्टी विल बी रिस्ट्रिक्टेड, बट दैट इज एक्सेप्शनल, वो तो बिल्कुल एक्सेप्शनल हो जाएगा, ठीक है. तो ये आपका लिखा हुआ है इस आर्टिकल 21 में, दिस इज रिटन इन द आर्टिकल 21. यहां तक बात सबको समझ आ रही है. सो इन अदर वर्ड्स, इफ वी इंटरप्रेट दिस स्टेटमेंट, अगर हम इस स्टेटमेंट को इंटरप्रेट करें, इन अदर वर्ड्स द कोर्ट्स वर नॉट अलाउड टू क्वेश्चन एनी लॉ, ठीक है, नो मैटर हाउ आर्बिट्रेरी और ऑप्रेसिव, यू नो, एज वायोलेटिंग द राइट टू लाइफ और पर्सनल लिबर्टी इफ द लॉ हैड बीन सूटेबली पास्ड एंड इनएक्टेड. अब देखो इसके अंदर एक कॉन्ट्रोवर्शियल लाइन थी, एक्सेप्ट, ठीक है, हियर देर वॉज अ कॉन्ट्रोवर्शियल लाइन, एक्सेप्ट अकॉर्डिंग टू प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ, यानी कि किसी इंसान की आप राइट टू लाइफ या पर्सनल लिबर्टी नहीं लोगे, एक्सेप्ट कोई लॉ एस्टैब्लिश किया गया गवर्नमेंट का प्रोसीजर के साथ उस केस में, ठीक है. तो इसका मतलब अगर फुल अच्छे से प्रोसीजर के साथ कॉन्स्टिट्यूशनली गवर्नमेंट ने कोई लॉ एस्टैब्लिश किया विच इज रिस्ट्रिक्टिंग द लाइफ ऑफ द राइट टू लाइफ और पर्सनल लिबर्टी ऑफ द पर्सन, that means that law will allow easily to restrict the you know right which is given under article 21, that will be wrong. That is why this definition has to be widened up. इसीलिए इस definition को widen करना जरूरी था. That is why this case was filed, that we need to you know write down the conditions where you can restrict the personal liberty.
we need to require to widen the definition of right to life. What is right to life? What are the different rights which are given in this right to life? And you know why, how they can be suppressed and how we can protect them from being suppressed. कैसे उनको suppress किया जा सकता है इस right को और कैसे हम रोक सकते हैं इस right को suppress होने से. ठीक है. So what was the Supreme Court's verdict in this case? अब Supreme Court ने इस verdict क्या pass किया. First of all it was written. So far we have studied that Supreme Court was what was it? The protector of the Constitution. अभी तक हमने क्या पढ़ा था कि सुप्रीम कोर्ट प्रोटेक्टर है कॉन्स्टिट्यूशन का. राइट. क्लियर. बट नाउ सुप्रीम कोर्ट एडेड द सब्सटैंटिव रिव्यू. सुप्रीम कोर्ट ने सब्सटैंटिव रिव्यू को ऐड किया अंडर आर्टिकल 21. ठीक है. एंड व्हाट इट डिड, क्या किया इसने. ठीक है. व्हाट इट डिड आफ्टर एडिंग दिस आर्टिकल, इट ट्रांसफॉर्म्ड इट्स पोजीशन फ्रॉम अ सुपरवाइजर टू अ वॉच डॉग. अब ये क्या बन गया, वॉच डॉग बन गया कॉन्स्टिट्यूशन का. वॉच डॉग मीन्स first of all initially it was a protector. So if you are adding any amendment, if you are adding any changes, it is a protector. It will make sure that the basic features are not interfered or they are not you know undignified. तो ये क्या करेगा, पहले क्या रोल था इसका कि अगर आप कुछ अमेंडमेंट कर रही है गवर्नमेंट तो मैं ऐसे खड़ा रहूंगा, मैं ये देखूंगा कि बेसिक फीचर जो है इस कॉन्स्टिट्यूशन का वो हिले ना अपनी जगह से, वो वही बना रहे, प्रोटेक्टेड रहे. बट अब सुप्रीम कोर्ट ने कहा अब तुम कोई अमेंडमेंट लाओगे उससे पहले अमेंडमेंट मैं देखूंगा, वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट बने उससे पहले मैं, अगर वो अमेंडमेंट खराब होगा तो मैं उसे पहले ही निकाल दूंगा. यानी कि अब मैं वॉच डॉग बन रहा हूं, मैं किसी को एंट्री दूंगा ही नहीं अंदर जो कॉन्स्टिट्यूशन के लिए खतरा है. आई विल नॉट लेट एनी अमेंडमेंट टू एंटर इन द कॉन्स्टिट्यूशन विच इज अ थ्रेट टू द कॉन्स्टिट्यूशन और द पीपल ऑफ इंडिया. ठीक है. दैट इज वाई इट बिकेम द वॉच डॉग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. सो सुप्रीम कोर्ट्स जजमेंट इन द मेनका गांधी वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया केस, इट इफेक्टिवली मेंट, ये जो जजमेंट निकाली ना सब्सटेंटिव रिव्यू की, जुडिशियल रिव्यू मीन्स सुप्रीम कोर्ट इज द प्रोटेक्टर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, सब्सटेंटिव रिव्यू मीन्स नाउ यू नो सुप्रीम कोर्ट इज बिकमिंग द वॉच डॉग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. ऑल दी सब्सटेंसेज, ऑल दी एविडेंस, ऑल दी प्रूफ्स यू आर यूजिंग टू अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन, आई एम गोइंग टू वॉच इट, आई एम गोइंग टू स्टॉप इट, आई एम गोइंग टू यू नो रिव्यू इट. ठीक है, समझ आ रही है बात. So here the crux of this judgment. अब इस judgment का crux क्या था इस case में, let us understand. In the Menaka Gandhi versus Union of India case, what was the crux? So here Supreme Court's judgment in this case, it effectively meant, write it down, Supreme Court की जो judgment थी, it effectively meant that procedure which is established by law under Article 21, it would have the same effect, it would have the same effect as the expression due process of law. Yani ki aap jo bhi whatever you know you can say amendments you are adding or law you are establishing. ठीक है. इस डेफिनेशन में जो वर्ड दिया हुआ है प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ, इन द डेफिनेशन द वर्ड विच इज रिटन प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ, इट वाज मिस इंटरप्रिटेड, इट हैड मेनी कंफ्यूजन्स. सो दैट इज व्हाई सुप्रीम कोर्ट सेड दैट प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ अंडर आर्टिकल 21, दिस लाइन वुड हैव द सेम इंप्रेशन, वुड हैव द सेम इफेक्ट एज द एक्सप्रेशन ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ. यानी कि इसकी जगह अगर गवर्नमेंट या सुप्रीम कोर्ट वर्ड यूज करती है, सेंटेंस यूज करती है ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, यानी कि हम आर्टिकल आपके 21 के अंदर जो भी राइट्स हैं उनको हम छेड़ेंगे नहीं, उनको हम वायोलेट नहीं कर होने देंगे. बट अगर उन केसेस में जहां पर ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ फॉलो करके कोई अमेंडमेंट लाया गया है, कोई नया एक्ट लाया गया है और जिसमें एक्सेप्शनली आपके राइट को लिमिट करने की यू नो जरूरत है, उस केस में वी विल वेरी ग्लैडली और वी विल वेरी ओपनली लिमिट द राइट. ठीक है, क्लियर हो गई इतनी बात. तो प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ की जगह लाइन चेंज कर दी गई ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, ताकि आर्टिकल 21 के डेफिनेशन को वाइडन अप किया जा सके, खोला जा सके कि नॉर्मली किसी को भी ये हक नहीं है कि आपके राइट ऑफ लाइफ, राइट टू लाइफ या पर्सनल लिबर्टी को कोई इंटरफेयर कर सके या वायोलेट कर सके. बट एक्सट्रीम सिचुएशंस में जहां जरूरत पड़ेगी तो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को फॉलो करके उस राइट को हम लिमिट कर सकते हैं, रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं. ठीक है. बट सुप्रीम स्टिल द पीपल वर अनहैप्पी, पीपल वर वेरी कंफ्यूज्ड कि रिस्ट्रिक्ट तो कर सकते हो ना, मतलब आप हमारी राइट को, पीपल वर थिंकिंग
you know, whatever, irrespective of the fact, whatever definition you are, you know, widening or contracting, you can restrict our right. You can limit our right to life, right? So that is why Supreme Court passed another judgment in this case. Supreme Court would, you know, said that I am on the whole changing the definition of this Article 21. सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मैं ऑन द होल आर्टिकल 21 की डेफिनेशन फिर से लिख देता हूं ताकि लोगों को कंफ्यूजन ना रहे. सुप्रीम कोर्ट यू नो रोट दैट नो पर्सन, फाइनली एक फाइनल डेफिनेशन निकल कर आई, नो पर्सन शैल बी डिप्राइव्ड ऑफ हिज और हर लाइफ और पर्सनल लिबर्टी except according to, देखो definition has been changed, except according to fair, just and reasonable procedure established by valid law. ठीक है, तो again the whole definition was expanded कि कोई भी person, किसी की भी life और right to life या personal liberty को हम छेड़ेंगे नहीं, रिस्ट्रिक्ट लिमिट नहीं करेंगे, एक्सेप्ट अकॉर्डिंग टू फेयर जस्ट एंड रीजनेबल प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय वैलिड लॉ इन सर्टन एक्सट्रीम सिचुएशंस और सर्कमस्टेंसेस. फॉर एग्जांपल, अगर किसी इंसान पे कुछ बहुत सीरियस चार्जेस हैं, सर्टन पर्सन इज इन्वॉल्व्ड इन, यू कैन से यू नो, बैकस्टैबिंग हिज ओन नेशन, और ही इज फेस्ड विद सर्टन सीरियस चार्जेस, ग्रीव चार्जेस, राइट? इन दैट केस, with the establishment of proper valid law with fair just reason, we can limit his or her right to life or personal liberty. Yahan tak baat samajh aa gayi sabko? So now we will continue in class 4. Ab hum class 4 mein continue karenge. Thank you everyone.